तो दोस्तों, मेरे चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज हम नई टॉपिक के साथ उपस्थित हूँ। तो चलिए देख लेती हूँ आज का हमारा टॉपिक का क्या है। हमने गैस को ऑन कर ली हूँ, इस पर कटोरी रख दी हूँ, तेल डाली हूँ, अजवाइन है, इसमें ऑयल सरसों का ही डालेंगे। छोटे बच्चों को सर्दियों में मालिश कैसे करें या हमेशा, जिससे बच्चे मोटे और स्वस्थ रहते हैं। तो इसमें हमने अजवाइन डाल ली 1 चम्मच। इसके बाद प्याज के छिलके कुछ डाल दूंगी। प्याज के छिलके डालने के बाद इसमें लहसुन की कटी हुई 5-7 कलियां डाल दूंगी। और ये है हमारा पीली मेथी दाना, वो भी डाल दूंगी। इसे डाल करके अच्छी तरह से सबको मिला लूँगी। या तो बच्चे को पहले से सर्दी है या आपको लगे कि सर्दी होने वाली है, तो आप इस चीज़ को मालिश करिए, इस ऑयल को, जिससे बच्चे की सर्दी और खांसी सब चली जाएगी। आप अच्छे से इसे गरम कर लीजिए। इससे बच्चों की जो कफ जमे रहते हैं वो भी पिघल जाते हैं और खांसी भी चली जाती है। देखिए गरम हो रहा है। इसी प्रकार से अच्छे से गरम कर लीजिए। गरम करने के बाद आप छन्नी की सहायता से इसे छान लीजिए। आप तब तक पकाएंगे जब तक ये अच्छी तरह से पक न जाए। आप इसे चलाते रहिए। इसी प्रकार से चलाते रहिए। जब मेथी दाना छटकने लगे और लहसुन एकदम लाल हो जाए, तब गैस को हम बंद कर देंगे। इसे अच्छी तरह से पका लीजिए। अजवाइन हमारी लाल हो चुकी है, मेथी दाना भी लाल हो चुका है, लगभग लहसुन भी लाल हो चुके हैं। अब हम गैस को बंद कर देते हैं। इसे अच्छी तरह से चला लूँगी। ये बहुत ही फायदेमंद होते हैं। एक बार आप बच्चों को लगा कर देखिए। छोटे बच्चे जो हैं सर्दियों में हमेशा इसी से मालिश करिए। आप छन्नी की सहायता से छान करके एक बाउल में रख लीजिए और हमेशा मालिश कीजिए, जिससे आपका बच्चा भी स्वस्थ रहेगा। अब इसे हम गरम है, किसी कपड़े की सहायता से पकड़ लेंगे। छन्नी की सहायता से छान लेंगे। ये इधर रख देते हैं। जो है फिर दोबारा यूज कर लूँगी। इससे हम 2-3 बार मालिश कर सकती हूँ। ठंडा हो जाए तो किसी आप बर्तन में शीशे वाली रख दीजिए। और जी जो हमारा मेथी दाना है, अजवाइन, ये सब है, इसे ऐसे ही रख दूँगी। दोबारा भी यूज कर सकती हूँ। इसमें हमने थोड़ा नमक भी डाली हूँ, जो सर्दी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। अगर सर्दी नहीं है बच्चों को तो नमक नहीं डालिएगा और न तो प्याज डालिएगा। अगर सर्दी है तो ये दोनों डाल सकते हैं। तब बच्चों को अच्छी तरह से मालिश करिए, पैरों में, उनके सीने पर और गले में। वैसे तो पूरा मालिश कर सकती हैं। अगर नहीं पूरा मालिश करती हैं तो पैरों में, तलवे में
पैरों के, हाथ के तलवे में और गले में, सीने पर, पीठ में पीछे मालिश कर दीजिए, जिससे बच्चों को काफ़ी आराम मिलेगा। फिर अगली वीडियो में मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।